तो गाइस ब्लॉक नंबर 3 आज आ गया हूँ मैं दुकान पर और आज मैं करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग डिफेंडर कार की अनबॉक्सिंग। तो बने रहे वीडियो पे और देखते हैं डिफेंडर कार की अनबॉक्सिंग। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस ला देते हैं अभी हम डिफेंडर। और ये मैंने डिफेंडर ले ली है, देख लीजिए आप, ये मैंने डिफेंडर ले लीजिए और इसकी मैं अब करता हूँ अनबॉक्सिंग। देखते रहना आप, मैं आपको दिखाता हूँ डिफेंडर। और मैंने कटर से स्लाइडर काट ली और अब मैं कर रहा हूँ इसकी अनबॉक्सिंग। देख सकते हो आप यार, कितना मस्त लुक है यार इसका। देखो आप लोग, कितनी बढ़िया कार है ये डिफेंडर टॉयस, बहुत ही मस्त कार है गाइस। आप देखते रहो, मैं आपको पूरी कार ये खोल के दिखाता हूँ, बने रहे लाइफ में आप। क्या क्या बात कर रहे हैं? अभी मुझे जरूरत पड़ेगी स्क्रू ड्राइवर की, तो उसके लिए मेरे पास है छोटी सी किट, जो देख सकते हैं इसके अंदर सभी प्रकार के आते हैं स्क्रू ड्राइवर, सब तरह के डिस्क पीस आते हैं इसके अंदर। तो देखते रहिए आप, आ गया डिस्क पीस मेरा। तो देखता हूँ इसके अंदर कौन सा फिट होता है। पहले तो इसके अंदर कौन सा फिट होता है, ये मैंने ले लिया स्क्रू ड्राइवर। अभी इसके अंदर कौन सा फिट होगा पहले मेरे देखना पड़ेगा। जरूरत ही नहीं इसके अंदर तो वैसे तो, क्योंकि इसके अंदर दिया हुआ है, पीछे जो है दिया हुआ है एकदम। तो ये खुल चुका है गाइस, देख सकते हैं आप लोग। इसके जो है चार के चार डोर है, जो इसके चारों के चार डोर है वो ओपन होते गाइस। देखो, फर्स्ट डोर, ये सेकंड डोर, थर्ड डोर और ये फोर्थ डोर। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात है, ये बात है। चार को चारों गाइस डोर ओपन होते हैं इसके अंदर, डिफेंडर के अंदर। देखो, और बैक साइड में जो इसका बैक साइड का डोर है वो भी ओपन होता है। देखो देखो गाइस, ये भी ओपन ही होता है इसके अंदर। और इसके अंदर जो सीढ़ियाँ दी है, जो ओरिजिनल डिफेंडर के अंदर ओपन होती है, इसमें भी वही है। ये देखो सीढ़ियाँ, जो सीढ़ी दी हुई है ये भी ओपन होती है। देखो, मतलब टोटली जितना भी एसेसरी दिया है ओरिजिनल डिफेंडर में वही इसमें ओपन होता है। और इसका बेनेट भी ओपन होता है गाइस। देखो, ये देखो, देख सकते हैं आप, कितनी मस्त क्यूट कार है। देखिए, और ये साइड जो ये भी दिया है ये भी ओपन होता है। देखो देखो, अंदर इसके अंदर पावड़ा है। हम लोग तो गुजराती है तो पावड़ा बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते पता नहीं मुझे। देखो कितना मस्त लुक है इसका गाइस। देखो, सारे के सारे 5 के 5 डोर ओपन होते हैं, आगे की डिक्की ओपन होती है। और कितनी मस्त कार है यार डिफेंडर, बहुत ही बढ़िया लुक है, मस्त एकदम बढ़िया वाली कार है यार। पुश बैक कार है, पीछे से खींचो आगे चलती है, मस्त एकदम बढ़िया वाली कार है। कितने स्मूथ है इसकी डोर, देखो मस्त। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये?